कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। क्लियर। पेशेंस छोड़ उसको ढीला कर दिए, रिलैक्स कर, ठीक है। पेशेंस आपको यहाँ हाथ में लगाने दे रहा है, लेकिन फिर भी आप इंट्रैक्शन देकर उसकी पेन कम करनी है, तो आप लॉन्ग आर्म फ्लेक्शन करेंगे, ठीक है। क्लियर। शॉर्ट आर्म फ्लेक्शन क्या है कि आप एल्बो पे सपोर्ट लें और शोल्डर को अपनी तरफ पुश करें या मतलब बाहर निकालें, तो ये फ्लेक्शन होती है, ठीक है। कन्वेक्स रोल में आपको पता है डिस्ट्रैक्शंस इस तरह होती है, ये डिस्ट्रैक्शंस होती है और ये ट्रैक्शंस होती है, ठीक है। क्लियर। तो ट्रैक्शन देने के लिए आप रिलैक्स करते हैं, कभी भी मसल्स के कॉन्ट्रैक्टिव स्टेज पे मैनुअल थेरेपी ना करें। वो कोई भी पेशेंट हो, सर्वाइकल का हो या इवन आपने मैनिपुलेशन कभी करनी हो, तो मसल को रिलैक्स करें, ठीक है। इस पोजीशन पे मैं कुछ भी नहीं करूँगा अंटिल जब तक ये रिलैक्स नहीं करेगा, ठीक है। हम उसको हल्का फुल्का से स्ट्रेस करते हैं, ये रिलैक्स हो जाए।